सन 2050 में दुनिया की पांच आलमी ताकतें कौन सी होंगी अगरचा कोरोना वायरस ने मीशत पर बुरे असरा मुरतब किए हैं लेकिन इन सब बातों के बावजूद आलमी मीशत के बारे में यही अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि यह आने वाले अशरों में तेज़ी से तरक्की करती रहेगी दर हकीकत सन 2050 तक आलमी मंडी अपने मौजूदा हुजम से दुगनी हो जाएगी गो के अव मतहद के अंदाज़ों के मुताबिक दुनिया की आबादी में इस दौरान छब्बीस फीसद इजाफा हो जाएगा इस मुशी नमू से बे पनाह तब्दीलियाँ वकू पजीर होंगी लेकिन मुस्कबिल में हालात क्या रुख अख्तियार करते हैं ये कहना इंतहाई मुश्किल है अक्सर माहरीन इकतियात इस बात पर मुतफक हैं कि आज के दौर की तरक्की पजीर मैशतें मुस्तबल की तरक्की याफ्ता और मुशी ताकतें होंगी पेशा वराना सर्विस की आलमी फर्म पी डब्ल्यू सी की रिपोर्ट द वर्ल्ड इन टू थाउजेंड फिफ्टी के मुताबिक तीस बरस में छ में से सात आलमी आलमीशी ताकतें वो ममालिक होंगे जो आज मुशी लिहाज से तरक्की पजीर मुल्क हैं और अमरीका इस फहरिस्त में दूसरे से तीसरे दर्जे पर चला जाएगा इस तरह जापान चौथे से आठवें और जर्मनी पाँचवें से नौवें दर्जे पर चला जाएगा इस रिपोर्ट में कहा गया है कि आने वाले अशरों में वियतनाम फलपाइन और नाइजीरिया जैसे मुल्क भी माशी लिहाज से बेपनाह तरक्की करेंगे और इस फहरिस्त में बहुत ऊपर चले जाएंगे। ऐसे पांच ममालिकिन जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो आने वाले बरसों में बेहद तरक्की करेंगे अब हम इनके बारे में तफसील से जानेंगे फहरिस्त में शामिल पहला मुल्क चीन है अगर मुल्क की मजमू पैदावार जी डी पी को लोगों की मसावी कुत खरीद जिसका हिसाब मुख्तलिफ मुल्कों में कीमतों के फ़र्क के बराबर करके लगाया जाता है इसके एतबार से देखें तो चीन इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी मीशत बन चुका है एशिया के इस सबसे बड़े मुल्क ने गुजशत दो अशरों में बहुत तेज़ी से तरक्की की है लेकिन इकतदी माहरीन का कहना है कि आने वाली दहाइयों में जिस रफ्तार से यह तरक्की करने वाला है इसके मुकाबले में इसकी अब तक की तरक्की तो आटे में नमक के बराबर है चीन के आवाम की नज़रों के सामने मुल्क में तेज़ी से मुआशी तरक्की हो रही है चीन का सबसे बड़ा शहर शिंगाई है जहाँ बहुत से लोग अपने कारोबार की शुरुआत करते हैं शंगाई बहुत कारोबारी और तजारती जहन वाला शहर है फहरस्त में शामिल दूसरा मुल्क इंडिया है आबादी के लिहाज से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क इंडिया आने वाली तीन दहाइयों में बहुत तेज़ रफ्तार तरक्की करने वाला है इस रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया की शरह नमू औसन पाँच फ़ीसद रहेगी और यूं ये दुनिया में तेज़ी से तरक्की करने वाले ममालिक की फहरस्त में शामिल रहेगा तो की जा रही है कि सन 2050 तक इंडिया अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की दूसरी बड़ी मीशत बन जाएगा और दुनिया की मजमू पैदावार में इसका हिस्सा पंद्रह फीसद तक हो जाएगा इस माशी तरक्की के मस्बत असर पहले ही लोगों की जिन्हों पर जाहिर होना शुरू हो गए हैं फहरिस्त में शामिल तीसरा मुल्क ब्राजील है जनूबी अमरीका का यह मुल्क सन दो हज़ार पचास तक माशी तौर पर तरक्की याफ्ता मुल्कों की फहरिस्त में जापान जर्मनी और रूस को पीछे छोड़ता हुआ पाँचवें नंबर पर आ जाएगा मादनी वसाइल से मालामाल इस मुल्क ने गुजा दो दहाइयों में बड़ी तेजी से तरक्की की है लेकिन इसको बदअनवानी और महंगाई जैसे मसाइल का सामना है ब्राज़ील के बड़े शहर रियोडीज और पालो बहुत महंगे हो गए हैं और लोगों के लिए यहाँ रहना आसान नहीं है एक माहिर अनालिसा नाश फर्नाडीज का कहना है कि महंगाई की वजह से बचत करने में दुश्वारी से ब्राज़ील फंड टैग अपनाने वाला बानी मुल्क बन गया सन 2016 में सोलह में साथ कसात बाजारी से मुल्क को सख्त धचका लगा था लेकिन मीशत में बेहतरी के इशारे मिलना शुरू हो गए हैं और मुल्क में नए सदर के हकूमत संभालने के बाद सन 2020 हज़ार बीस इंतहाई अहम साबित हो सकता है ब्राज़ील एक बहुत ही प्यार करने वाला मुल्क है जो बाहर से आने वालों को खुश आमदीद कहता है ब्राज़ील के लोग बहुत मलनसार होते हैं जब कोई गैर मुल्की इनकी सकाफत और ज़बान में दिलचस्पी जाहिर करता है तो उन्हें बहुत अच्छा लगता है पुर्तगाली जबान सीख कर ये आपको अपने घर की तरह लगने लगेगा पेरिस में शामिल चौथा मुल्क मेक्सिको है सन 2050 तक मेक्सिको दुनिया की सातवीं बड़ी मीशत बन जाएगा इस वक्त वो ग्यारहवें नंबर पर है और वो चार दर्जे ऊपर आ जाएगा इसकी सनतों और बरामदात पर खसूस तवज्जह से हालात में बेहतरी आई है लेकिन माशी हालात में मुश्किल की वजह से वो इसका भरपूर फ़ायदा नहीं उठा सका अमरीका कैनेडा और यूरोप मुकाबले में मेक्सिको में इलाज और ट्रांसपोर्ट बहुत सस्ती है एक खबर के मुताबिक हाल ही में हुकूमत ने अगले चार बरस में चवालीस अरब डॉलर की सरमाकारी का एलान किया है मेक्सिको का हर इलाका मौसम और सकाफत के अतबार से दूसरे इलाक़ों से बहुत मुख्तलफ है इसलिए बाहर से आने वालों को यही मशवरा दिया जाता है कि वो यहाँ आने से पहले मालूम हासिल कर लें मकामी लोगों की मेहमान नवाजी बाहर से आने वालों को यहाँ आबाद होने में बहुत मामल साबित होती है और ख़ास तौर पर अगर आपको हस्पानवी जबान की समझ बूझ रखता हो इस फहरिस्त में शामिल पाँचवा मुल्क नाइजेरिया है अफ्रीका की एक बड़ी मीशत जो सन 2050 तक बहुत तरक्की करने वाला है वो हर साल सवा चार फीसद की शरह नमू से तरक्की करता हुआ सन 2050 से माशी लिहाज से तरक्की याफ्ता मुल्कों की फहरिस्त में बाईसवें नंबर से चौदवें नंबर पर आ जाएगा नाइजेरिया की हकूत करप्शन में उलझी हुई है लेकिन लोगों में कारोबारी रुझान मुल्क की तरक्की का पहिया चला रहा है आलमी कारोबार के अदाद शुमार के मुताबिक नाइजेरिया के 30 फीसद अफराद का जहन कारोबारी है और वो किसी न किसी कारोबार के मालिक या मैनेजर हैं जो कि दुनिया भर में सबसे ज़्यादा है नाइजरिया के लोग बहुत मेहनत कश हैं वो बक वक्त एक से ज़्यादा चीज़ों पर काम कर रहे होते हैं जिसका मतलब है कि वो हर तरफ कुछ ना कुछ हो रहा होता है मुल्क के मसाइल भी जैसा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट की कमी भी कारोबार का एक मौका बन गई है अब नाइजीरिया में एक ऊबर की तरह मोटरसाइकिल सवारी फ्राम करने वाली कंपनी ओकादिस उभरी है जिसका अब कसरत से इस्तेमाल होने लगा है जो माजी में इतनी काबिल एतबार नहीं थी बैरूनी दुनिया से आने वालों के लिए लागोस और अबूजा मुस्तकिल सकूनत अख्तियार करने के लिए अच्छी जगह हैं। ये दोनों बड़े शहर हैं जहाँ स्कूल बहुत अच्छे हैं खाना बहुत अच्छा मिलता है और इसके अलावा नाइट लाइफ बहुत अच्छी है यहाँ आबाद होने के लिए ज़रूरी है कि आप यहाँ किसी को जानते हों जिस पर आप एतमाद कर सकें यहाँ गैर मुल्की आसानी से पहचाने जाते हैं इसलिए वो आसानी से हदफ भी बन जाते हैं अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अल्लाह हाफिज़